हेलो एवरीवन, एज यू नो इट इज अ क्लास 14 ना, और यू कैन से डे 14, ठीक है, सेम थिंग। ओके, नाउ आई हैव इन्फॉर्म्ड यू हाउ टू असाइन द आईपी एड्रेस, आई हैव इन्फॉर्म्ड यू आईपी एड्रेस, आफ्टर दैट आई हैव इन्फॉर्म्ड यू कि हाउ टू मेक अ नेटवर्क ना, एंड आफ्टर ना हाउ टू डू द एन एफ एस, मतलब हाउ टू शेयर द एनी थिंग, एवरी वन नो, ठीक है। आफ्टर दैट आई हैव इन्फॉर्म्ड यू अबाउट द एस सी पी एंड आर सिंक, दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर कंपनी जॉब, है ना, ठीक है। तो नाउ अब आज क्या मैं आपको पढ़ाऊंगा, तो थोड़े ना आई विल इन्फॉर्म यू अबाउट द एस एस एच। फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टैंड द वन थिंग, फॉर एग्जाम्पल SSH फुल फॉर्म सर। हाँ हाँ, आई विल कम ऑन द एवरीथिंग, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इट इज द अमेरिका, ठीक है, एंड इट इज माई सर्वर रूम, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल वी हैव अ टू रैक, ठीक है, इट इज द अमेरिका, आई जस्ट टाइप हियर, इट इज द USA, ठीक है, USA। My company head office is in the USA, ठीक है। Here we have a Windows server, example Windows, ठीक है। And here we have a Linux, ठीक है, ठीक है। For example, it is my India. Please mute. I think कि कोई unmute है, तो उन मुझे उनकी आवाज आ रही है। Please mute. Okay. Thank you. For example, it is our India, ठीक है, and it is my office. For example, it is in the Delhi, ठीक है, example, it is my office, ठीक है। तो now everyone know कि if I have any issue with the Windows, तो we always take answer me, आपके office में काम तो होता होगा ना, WhatsApp? No. actually your voice is breaking, so that's why I'm asking again. Actually, मैं I am saying कि if you have anything, मतलब if for example, here you have to make a user example. तो how I can access from the India? हाँ जी. How I can access it? विंडो तो वी ऑलवेज डू द आर डी पी, ऑलवेज आर डी पी, आर डी पी मीन्स, हाँ जी, रिमोट, हाँ रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल, है ना, रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल, एवरी वन नो, हाँ जी, एनी इशू प्लीज आस्क मी, protocol, we always come to the for only the window, but if I have any issue from here, so how can I access the console, hai na, how I can access the CLI mode of my server, how I can access, tab we have a something and it is called SSH. SSH is same as a RDP, theek hai, SSH stand for Secure cell, ठीक है, तो I just type here, SSH stand for secure cell, okay, secure cell, अब its task, it is used to take the Linux console, it means CLI mode, है ना, it means CLI mode in encrypted way, understand here, encrypted way means it will take the everything in the encrypted way, it means coded form, hai na, it means security here, theek hai, way remotely, theek hai, remotely, haan ji, understand na, theek hai, ab now understand its port number, it is 22, theek hai, and is the service name
It is called SSHD. SSHD. SSHD stands for same secure cell diamond. ठीक है. It is the full form of the SSHD. After that, the most important thing, it's a configuration file. Configuration file. ठीक है. It's an important thing. So now, it's file under the etc. Under the etc, under the SSH, under the SSHD underscore config. ठीक है. Okay. Then, please, I think someone want to join us. ठीक. Okay. So now it is the file. After that, as I informed you कि everything save the log. So now it's log file. Is save under the where, under the log and under the secure. ठीक है. हाँ जी. Any issue? Please ask me. Okay. Again, understand. SSH is the way. SSH is the way to take the your Linux server console remotely. Example here. ठीक है. It is my server room and it is in the USA and I will take the SSH from the India. Okay, Reem? Understand? ठीक है ना. तो exactly आपके ऑफिस में इसी से काम होता है. Exactly in your office you access your server from the SSH. Okay, understand it? ठीक है. Now I will come over the practical. How I can do it? ठीक है. तो now here we have a 12 practical. I will inform you everything from the deep. Okay na? Everything. So now we have a 12 practical in the SSH. Thik? Right? Okay. So now understand the first practical. First practical. Take Linux console. Thik hai? Linux console from window, okay, and Linux server, ठीक है, and third party software. How I can access, है ना, third party software, ठीक है, and from different user, okay, चलो जी. तो first of all, I just come and okay. अब देखो, अंडरस्टैंड. फॉर एग्जाम्पल आई एम कमिंग हियर. एज यू नो वी हैव अ टू सर्वर हियर. एज यू नो सर्वर वन सर्वर टू. ठीक है. तो आई एम कमिंग इन माई फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू एक्टिवेट द आईपी एड्रेस एंड आई हैव इन्फॉर्म्ड यू इफ यू एक्टिवेट द आईपी एड्रेस इट इज ऑलवेज इन द ब्रिज. है ना. तो यू हैव टू चेक इट. ये आपका हमेशा इसमें होना चाहिए. एज यू सी यस है ना. ठीक है जी. अच्छा जी. अब नाउ हाउ आई कैन एक्टिवेट द माई आई पी एड्रेस. तो एज आई इन्फॉर्म्ड यू NMTUI. ओके. एंड सिंपली एक्टिवेट. तो इफ यू डू द एक्टिवेट तो इट विल टेक द आई पी एड्रेस फ्रॉम द DHCP सर्वर ऑटोमेटिकली. मतलब इसको आईपी एड्रेस अपने आप से असाइन हो जाएगा आपके DHCP से और वो इस टाइम पर हमारा होगा इंटरनेट से अटैच. एज यू सी. ठीक है. तो जस्ट कम ऑन द ओनली एक्टिवेट एंड अगेन डीएक्टिवेट एंड अगेन डू एक्टिवेट. ठीक है. बैक एंड क्विट. ठीक है जी. फॉर एग्जाम्पल हेयर फॉर द प्रैक्टिकल आई एम चेंजिंग द होस्ट नेम ऑल्सो. Example, I just type here SSH server. ठीक है, as my wish. Okay, अच्छा, we have not give with the space, है ना? तो I just type here SSH server. ठीक है, enter. Okay, done जी. ठीक है, quit. I will check my IP address. Everyone know if config. मैंने आपको पढ़ाया था how I can check the IP address if config. तो now you can see my IP address is the end of 236. Okay, 236. So I just type here also now for understand. In this time my server IP is
192.168.95.236. Okay, ji, fine. So firstly, I will, for example, here I will make the three user example. Example, ek hamara hoga A, ek hoga BB, and another is CC. Firstly, I just make some user also. Theek hai? For more understand. So everyone know user add? Haan ji, everyone know na? ये हर एक को अच्छे से आता ही होगा पास डब्ल्यू डी ए ए ठीक है एग्जाम्पल 1 2 3 1 2 3 तो नाउ ए ए इज क्रिएटेड नाउ आई विल मेक द बी बी ठीक है ओके एंड सेम एज अ पास डब्ल्यू डी बी बी ठीक है अगेन 1 2 3 1 2 3 ठीक है अगेन आई विल मेक एज अ सी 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 ठीक है जी सी सी पास डब्ल्यू डी सी सी ठीक है अगेन आई जस्ट गिव द पासवर्ड ओके एज यू विश तो नाउ एज यू सी आई created the three user AA, BB and CC. Okay, ji, everything is good. So now, firstly, I will inform you how to take the SSH. How to take the SSH from Linux or Windows. The syntax na is same. It is the SSH or The name is root, ठीक है? It mean जो SSH वो जो आपको आए from the root user, okay? Root user, ठीक है? तो now root user SSH और after that at the rate or the server IP address, as you see, it is my server IP address, ठीक है? Control C, Control V, ठीक है? तो now First of all, I will come over the my server 2, ठीक है? देखो जी, Red Hat, ठीक है जी, okay, SSH, okay, firstly ना, I have to activate ना IP address also here ना, तो name, so firstly, I will check here, कि it is in the bridges ना, yes, ठीक है, I just activate the IP address, NMTUI, same way, Only activate, so it will take the IP from the DHCP. Back to it. If config, I just check the IP address here is a 187. ठीक है जी. So now I will take the SSH. So clear the command SSH. ठीक है. And okay. Just see here host name. देखो in this time my host name is that. ठीक है. चलो जी. SSH Example, I will take the SSH from the root and add the rate or uska IP address 192.168.95.236. Haan ji, understand na? Ab just understand the important thing. Theek hai? ek second. Haan ji. अब देखो अब नाउ इफ आई टेक द SSH तो नाउ इट विल मेक अ की देखो एक की आपकी आएगी हियर देखो और ये की आपकी होती है cd.ssh ठीक है cd.ssh तो ये अभी तो हमारी है नहीं की तो नाउ आई जस्ट मेक अ की ठीक है आई जस्ट शो यू हियर न्यू टैब ठीक है New tab cd.ssh this is a folder and as you see key the it is the key so now the key make under the ssh theek hai to abhi to kuch abhi aapka hai nahi ab if I don't hold the yes key now make a key for security dekho understand the key work na the copy na will also save here ठीक है तो it will make a secure connection ठीक है तो it is the work of the key ठीक है I just do the yes and you can see here the ls देखो जी now the key is here हाँ जी and key if I just open the file देखो जी it is the key only for the 236 computer
इट इज अ की. अब नाउ इट विल ऑल्सो सेव हेयर. ठीक है, तो नाउ इट इज आस्क मी. आई जस्ट ओके, इट इज आस्क मी द पासवर्ड ऑफ माई फर्स्ट सर्वर रूट अकाउंट. तो एज आई नो RETHAT. ठीक है, तो नाउ यू कैन सी आई एम हेयर, आई एम इन साइड हेयर. हाउ आई कैन चेक, इफ आई जस्ट चेक माई आई पी एड्रेस IPA, तो नाउ यू कैन सी हेयर आई पी एड्रेस इज 236. इफ आई चेक द होस्ट नेम, देखो जी होस्ट नेम ऐसे सर. अब आई कैन डू एवरीथिंग, फॉर एग्जाम्पल MKDIR/testing. ठीक है, तो नाउ इफ आई जस्ट चेक हेयर इट इज मेक और नॉट ls/ देखो जी टेस्टिंग. हाँ जी, आई कैन डू एनी थिंग. ठीक है ना, आई कैन restart also. देखो ना init 6, या आई कैन डू. ठीक है, तो अब नाउ आई कैन डू एवरीथिंग. फॉर एग्जाम्पल वो यूजर एड है ना, यूजर एड एग्जाम्पल CDD है ना, तो आई एम एबल टू डू एन वो एवरीथिंग पास WDDD है ना. ठीक है जी, हाँ जी, अंडरस्टैंड ना. अब नाउ इट इज द वे फ्रॉम एक्सिस टू हेयर. ठीक है, अब नाउ हाउ आई कैन एक्सेस फ्रॉम द विंडो. तो नाउ सिंपल ओपन द CMD सेम वे. ठीक है, एंड लास्ट जस्ट टाइप हियर SSH एक्सेस फ्रॉम द रूट. ठीक है, @ एंड सेम द माय सर्वर IP एड्रेस 95.236 है ना. देखो जी सेम थिंग. आई विल गिव द पासवर्ड RETHAT. तो नाउ यू कैन सी अब सेम यू कैन सी होस्ट नेम. देखो जी होस्ट नेम सर. तो अब नाउ आई कैन डू एवरीथिंग. हाँ जी, एनी इश्यू प्लीज आस्क मी, प्लीज आंसर मी. हाँ जी, एनी इश्यू प्लीज आस्क मी सर. हाँ जी अनुज. सर एक बार की वाला फिर से बताना, तो कैसे कॉपी पेस्ट मार. देखो अंडरस्टैंड हियर कि इफ यू कम इफ यू टेक ना SSH, तो नाउ द की विल कम ऑलवेज अंडर द SSH. ठीक है, ऑलवेज कम. तो नाउ एज यू सी सर, इफ आई देखो एग्जिट, आई एम जस्ट एग्जिट हियर. तो एज यू सी द सेशन इज क्लोज. ठीक है, क्लीन द स्क्रीन. अब नाउ अगेन सी .ssh. ठीक है, तो नाउ यू कैन सी इट इज द की. ठीक है, जो आपका SSH हुआ है ना, उसकी की आपकी इसके अंदर. इफ आई जस्ट कम टू हियर cd.ssh, तो नाउ नॉट हियर. ठीक है ना, तो मतलब जो SSH हुआ था वो इस साइड से ही हुआ था और जी काम आपका हो गया. हाँ जी, अब नाउ आई विल इन्फॉर्म यू हाउ टू टेक द कंसोल फ्रॉम द थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर. कंसोल फ्रॉम थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर. वी हैव अ मैनी ऑप्शन. एग्जाम्पल द फर्स्ट इज अ पुटी, इट इज अ सॉफ्टवेयर. ठीक है ना, और आई हैव अ मैनी ऑप्शन. ओके ना, एंड द वे इज ऑलवेज सेम. तो ठीक है, तो सिंपली हाउ आई कैन इंस्टॉल इट, सिंपली ओपन द गूगल, कम इन द गूगल. ठीक है, ओहो गूगल. ठीक है, google.com, एंड जस्ट टाइप हियर ओनली पुटी. ठीक है, पुटी डाउनलोड. ठीक है, सॉरी, कम इन द फर्स्ट ऑप्शन एंड यू हैव टू कम टू हियर. ठीक है, एंड नाउ यू कैन सी हियर exe है ना, तो exe यू कैन सी putty.exe. तो नाउ देखो ना फॉर द 64-bit ना, तो नाउ यू कैन सी हियर 64-bit यहाँ पे ना ये रहा. ठीक है, एंड सिंपली जस्ट होता putty.exe. ठीक है, आई हैव देखो यू कैन सी हियर आई हैव आई जस्ट देखो ये रहा. ठीक है, आई जस्ट ओपन इट एंड जस्ट टाइप माई सर्वर IP एड्रेस 192.168.95.236. ठीक है, अब नाउ आई विल डू द ओपन. ठीक है, ओपन. तो नाउ यू कैन सी इट इज आस्क मी
फॉर एग्जाम्पल आई विल स्टार्ट फ्रॉम द रूट, ठीक है, रूट एंड द पासवर्ड इज रेड हेड. तो नाउ एज यू वो एज यू अज्यूम कि आई एम इंडिया, वो आई एम इन द इंडिया, ओके, एंड इट इज माई सर्वर एंड इट इज इन द यूएसए. हाँ जी, एनी इशू प्लीज आस्क मी. हाँ जी हामिद, आपको अंडरस्टैंड हो रहा है हामिद जी? यस सर, यस यस. ठीक है, अब नाउ सेम एज यू नो कि एज द रूट ना वी स्टार्टेड, तो नाउ अब हाउ आई कैन स्टार्ट फ्रॉम द एनी नॉन प्रिविलेज यूजर, हाउ आई कैन टेक द SSH सेम वे. ठीक है, देखो जी सेम वे, एज यू नो कि आई हैव अ 3 यूजर नेम, वो जो आपका AA BBCC, तो नाउ सेम वे SSH, देखो जी SSH एंड द ओके. अब आई विल एग्जांपल टाइप AA, ए एंड माय आईपी एड्रेस इज 192.168.95.236. हाँ जी ठीक है, AA, तो अब इट विल ओपन फ्रॉम द AA यूजर, देखो एंटर. अब इट इज आस्क द पासवर्ड ऑफ द AA, तो आई जस्ट नो 123, देखो जी अब आई एम स्टार्ट फ्रॉम द AA. Who am I? देखो जी AA है ना, एंड माई होस्ट नेम यू कैन सी होस्ट नेम, देखो जी ऐसे सर्वर, ठीक है होस्ट नेम सेम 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 ओके एग्जिट. ठीक है, अब नाउ सेम द वे बीबी, देखो जी बीबी सेम थिंग, देखो जी है ना, ठीक है सेम वे बिल द सीसी सीसी 123, देखो जी हाँ जी सेम थिंग आई कैन डू हेयर, सेम थिंग इन माई विंडो, सेम वे एवरीथिंग इज सेम. ठीक है, SSH एग्जाम्पल AA एट द रेट 192.168.95.236, देखो जी 123, हाँ जी अंडरस्टैंड ना. ठीक है सेम वे, और सेम थिंग आई कैन डू फ्रॉम द पुट्टी, देखो जी पुट्टी सिंपल टाइप द आईपी एड्रेस, अच्छा 95.236, ठीक है ओपन एंड इट इज आज फॉर एग्जांपल आई विल फ्रॉम द सीसी एज माय विश 123, देखो जी सीसी, हाँ जी अंडरस्टैंड ना. अच्छा नाउ अंडरस्टैंड यार, वी हैव सम मोर ऑप्शन इन द पुट्टी, एग्जांपल हाउ आई कैन चेंज द कलर, और जी वो नहीं, हाउ आई कैन वो एक्सटेंड द फॉन्ट साइज, हाउ आई कैन, तो जस्ट अंडरस्टैंड हियर पुट्टी. ठीक है आईपी एड्रेस 192.168.95.236, ठीक है अब नाउ यू हैव टू कम इन द अपीयरेंस, तो नाउ फॉर द अपीयरेंस यू हैव टू कम इन द चेंज ऑप्शन एंड इट इज आस्क अबाउट द फॉन्ट, तो फॉर एग्जाम्पल आई देखो ये अभी आपका ये इतना, तो आई विल जस्ट डू द 16 फॉन्ट. ठीक है 16 फॉन्ट. फॉर कलर यू हैव टू कम इन द बिहेवियर, ठीक हो सॉरी अपीयरेंस, हाँ एंड हाँ ये रहा, यू हैव टू कम इन द कलर्स ऑप्शन. ठीक है एंड देखो ना एंड ऑनली बस द यूज सिस्टम कलर्स. ठीक है ओपन, देखो एज यू सी अब नाउ इट इज वो इट हैज चेंज द कलर एंड वो जो आपका एंड वो ऑल्सो इंक्रीज द फॉन्ट ऑफ साइज, हाँ जी अंडरस्टैंड ना. ठीक है जी, तो इट इज माई फर्स्ट प्रैक्टिकल हाउ आई कैन टेक द SSH फ्रॉम सर्वर और द विंडो और एनी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर. ठीक है ये आपको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड हुआ होगा आई होप. ठीक है चलो जी सेकेंड, अब एवरीवन नो कि जो रूट होता है एवरीवन नो इट हैज फुल प्रिविलेजेस, इफ इट हैज फुल प्रिविलेजेस. ठीक है तो नाउ इफ एनी वन स्टार्ट द SSH फ्रॉम द रूट ना, तो फिर इट कैन डू एनीथिंग. तो हाउ आई कैन स्टॉप द SSH ओनली फॉर द रूट. ठीक है तो नाउ माय अनदर प्रैक्टिकल
माई अनदर प्रैक्टिकल स्टॉप द SSH only for root है ना, only for root. आप चाहते हो कि बस only इसी का ही SSH हमारा वो stop हो जाए, ठीक है. तो as I informed you the configuration of file, तो now I will come to here, ठीक है. etc के अंदर SSH के अंदर SSHD_config. तो now I just come in my server, clean the screen, ठीक है. Someone want to join us now? Of course it will Tharik, yeah. ठीक है. चलिए जी clear. Okay. Now oho clear. I will open my file vim etc के अंदर SSH के अंदर SSHD_config. हाँ जी, ठीक है ना. अब I will set the number as ENU. ठीक है. अब नाउ यू हैव टू कम इन द 46 लाइन नंबर. देखो जी, अब इट इज सेइंग कि इट इज अलाउ द रूट. तो सिंपली कम टू हियर एंड जस्ट चेंज इट. सॉरी, डू द नो. ठीक है, ऑलरेडी डू द नो. सॉरी, नो. ठीक है, चेंज एंड डब्ल्यू क्यू. एंड इफ यू डू द एनी चेंजेस इन योर फाइल, इफ यू डू द एनीथिंग एनी चेंजेस इन योर फाइल, यू हैव टू ऑलवेज रीस्टार्ट द सर्विस. एंड एज आई इन्फॉर्म्ड यू हाउ आई कैन रीस्टार्ट, सिस्टम CTL रीस्टार्ट SSHD. ठीक है, इट इज द वे टू रीस्टार्ट द सर्विस. अब देखो इसका इफेक्ट. For example, if I try SSH root at the rate 192.168.95.236. देखो जी, password READHAT. ठीक है जी. तो now you can see it will say permission denied. But I can take the SSH from the AABBCC. ठीक है. Yes, I am able to take the AA. SSH 123. If देखो जी, yes I am able. तो मतलब it is stop. Same again, see if I try from the window, same thing will come. तो now SSH example root, ठीक है, at the rate 192.168.95.236. देखो जी, password, ठीक है. तो मतलब it will stop for everyone. For everyone, example if I come over the 40 है एग्जाम्पल. पुट्टी इट्स आईपी एड्रेस 192.168.95.236. ठीक है. एंड ओपन एग्जाम्पल, आई विल स्टार्ट फ्रॉम द रूट रेड हैट. देखो जी, हाँ जी, इट इज स्टॉप. हाँ जी, अंडरस्टैंड ना. तो नाउ इट इज माय सेकंड प्रैक्टिकल. For practical, you have to open your configuration file etc के अंदर SSH के अंदर SSHD_config. ठीक है. And after that, you have to paste. ओहो, you have to come in the 46 line number 46. ठीक है. And you have to sorry, ये तो इसमें आपका होगा ही होगा. Permit root login only, you have to change here, you have to change here no. ठीक है, बस. ठीक है, after that you have to save and exit and you have to restart the service. System CTL restart SSHD. ठीक है. हाँ जी, any issue please ask me. Any issue? No. ठीक है. Now I will come over my third practical of SSH. Okay, everyone know we have a three user, AA, BB and CC. And as you know ki I am able to start from everyone, AA, BB, CC. But I am saying ki no, only AA allow, only AA will allow for take the SSH. And BB and CC
will stop. So now how I can do? Now just understand the another thing. एक सेकेंड जस्ट होल्ड प्लीज. अलाउ स्पेसिफिक यूजर, अलाउ स्पेसिफिक यूजर टेक द SSH. ठीक है, टेक द SSH. हाउ आई कैन डू? तो सिंपल, यू हैव टू ओपन योर फाइल, सेम फाइल etc के अंदर SSH के अंदर SSHD underscore config. Okay, after that you have to come over the 43 line up number. Okay, I has not show you. Okay, open the file, same as ENU. Okay, you have to come in the 43 line number authentication, and after it you have to come to here. Okay, and you have to type here the new thing, allow a capital, allow user, u is capital, allow a and u is capital. ठीक है, allow user. ठीक है, and for example here I will type here the example only a. तो फिर it mean only a will allow. If I type here bb, तो it mean bb also allowed. ओके ना, सेम एज अ सी सी, सेम एज अ डी डी, ओके एज योर विश. ठीक है, चलिए जी. अच्छा, तो नाउ आई जस्ट टाइप हियर ए. ठीक है, एग्जांपल सेव एंड एग्जिट, एंड एज आई इन्फॉर्म्ड यू, इफ यू डू एनी चेंजेस यू हैव टू ऑलवेज रीस्टार्ट द सर्विस. अच्छा, अब नाउ इट इज सेइंग कि नाउ द इशू इज कम टू हियर. तो नाउ आई जस्ट चेक हियर सिस्टम सीटीएल स्टेटस, है ना. इट इज सेइंग कि फॉर सी द इशू यू कैन कम टू हियर और यू कैन कम टू हियर एज यू विश. तो आई जस्ट कम टू स्टेटस कमांड. ठीक है, तो नाउ इट विल इन्फॉर्म मी स्टेटस कि द इशू इज अकर इन द ओके. आई जस्ट ओपन द फाइल विम etc के अंदर ssh के अंदर sshd underscore config allow user. अच्छा, एक बार आई जस्ट टाइप, ओहो इट इज द स्पेलिंग इज users, allow users, allow users, या इट इज द. ठीक है, नाउ एवरीथिंग इज गुड. ठीक है, देखो इफ द एनी इशू अगर इन योर फाइल ना, तो नाउ इट विल ऑल्सो ऑलवेज इन्फॉर्म यू. देखो नाउ इट डन. ठीक है, चलो जी ट्राई. सॉरी, फॉर एग्जाम्पल इफ आई ट्राई एग्जिट, इफ आई ट्राई फ्रॉम द ए, तो देखो ए तो आपका अलाउड ही है. हाँ जी, आई कैन एक्सेस फ्रॉम द ए. बट इफ आई ट्राई फ्रॉम द बीबी, एग्जाम्पल बीबी, देखो जी 1 2 3, नो आई कांट डू. ठीक है, देखो है ना. इफ आई ट्राई फ्रॉम द सी सी, 1 2 3, नो आई कांट टेक. ठीक है, हाँ सर, रूट से करना है. वो तो हमारा स्टॉप ही है, वो तो हमारा स्टॉप था ना स्टार्टिंग में, इसलिए तो नाउ वीक टू वी कांट. देखो ना REDHAT, है ना. ओके जी, सॉरी. ओके जी, ठीक है, क्लीन द स्क्रीन. तो नाउ इट इज द वे टू टाइप टू अलाउ द स्पेसिफिक वन. द 43 इज अ ऑथेंटिकेशन, इट इज अ लाइन, एंड यू हैव टू टाइप हियर आफ्टर इट अलाउ, allow users, u is capital users. ठीक है, aa, okay, as you wish, bb or ccc. तो now it, तो now it will take. अच्छा, and अब जी understand here. For example, I have a 500 users. तो I have to type the name ना. तो I have a easy way. I will make a ग्रुप, है ना. तब उस केस में हाउ आई कैन अलाउ द स्पेसिफिक ग्रुप ना ऑल्सो. ठीक है, तो नाउ
सेम सेम यू हैव टू टाइप हियर ओनली द अलाउ जी आर ओ यू पी एस ठीक है एंड ओके पी एस एंड नेम एग्जाम्पल सेल्स ठीक है सेल्स एच आर ठीक है तो नाउ इट इज द वे टू अलाउ द स्पेसिफिक यूजर एंड इट इज फॉर द स्पेसिफिक ग्रुप हाँ जी अंडरस्टैंड ना एनी इशू प्लीज आस्क मी नो इशू ठीक है नाउ आई विल कम माई फोर्थ प्रैक्टिकल फोर्थ हाउ आई कैन डिनाई स्पेसिफिक यूजर टू टेक एसेसेस हियर आई एम सेइंग कि बस देखो नहीं वो जो आपका अलाउ स्पेसिफिक फॉर एग्जाम्पल इन माई ऑफिस हैज अ 500 यूजर ठीक है अब आई विल अलाउ सर हाँ जी 40 लाइन थ्री ना या अलाउ ठीक है आगे आपको आना पड़ेगा एंड वो जो आपका इट इज कॉल्ड ना 44 लाइन नंबर ओके नहीं ये अलाउ यूजर ग्रुप सर हाँ हाँ 40 सेम इसी में okay. आ जाएगा ना इसी को हटाकर आपका या भी उसके आई कर सकते हो आप एज यू विश ठीक है फॉर एग्जाम्पल कि आई नीड टू अलाउ द 545 ठीक है एंड स्टॉप ओनली 5 तो नाउ इफ आई कम इन दिस वे तो आई हैव टू टाइप द नेम ना 540 टाइम तो आई हैव अनदर वे ओनली स्पेसिफिक हाउ आई कैन स्टॉप ठीक है तो नाउ सॉरी एवरीथिंग इज सेम ओनली यू हैव टू टाइप हियर deny users ठीक है users ठीक deny users and simply name example AA ठीक है और as you wish BB तो now it will only stop the AA and BB or remain are the allowed ठीक है इसमें क्या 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 था कि ओनली AA एंड BB आर अलाउड एंड अनदर आर स्टॉप ठीक है यहाँ पे इसका जस्ट उल्टा होगा देखो जी अंडरस्टैंड हियर आई जस्ट ओपन द फाइल अगेन ओनली इन द प्लेस ऑफ अलाउ यू हैव टू टाइप हियर द deny ठीक है deny ठीक देखो जी इट्स इफेक्ट रिस्टार्ट द सर्विस देखो इट्स इफेक्ट एज यू सी इफ आई ट्राई फ्रॉम द AA तो इन दिस टाइम आई एम एबल टू टेक द SSH है ना फ्रॉम AA एट द रेट 192.168.95.236 देखो जी तो नाउ इट विल स्टॉप AA देखो है ना जी बट आई कैन टेक द SSH फ्रॉम द BB CC और DD है ना एज यू विश एग्जाम्पल CCC या आई एम एबल देखो जी हाँ जी अंडरस्टैंड ना तो नाउ इट इज द वे और सेम थिंग फॉर स्टॉप द स्पेसिफिक ग्रुप ना सेम थिंग deny GROUPS ठीक है सेम थिंग एज यू विश हाँ जी एनी इशू प्लीज आस्क मी एनी इशू आंसर मी प्लीज आपको अंडरस्टैंड हुआ यस हाँ जी और लोग भी तो होंगे ना सीखी लेखा आपको अंडरस्टैंड हुआ हाँ जी यस सर ठीक है ऑल राइट चलो जी आई विल कम ओवर माय फिफ्थ प्रैक्टिकल ठीक है फिफ्थ प्रैक्टिकल अब नाउ वन थिंग सर हाँ जी प्लीज आस्क सर वन थिंग सर अलाउ ओनली 545 एंड स्टॉप 5 हाउ कैन वी पुट इन कमांड लाइन आई एम नो इट इज ओनली द एग्जांपल आई जस्ट से कि भाई इन योर ऑफिस हैज अ सम कि मतलब आपके ऑफिस एक्चुअली आई वांट टू नो आई हैव 10 यूजर्स एंड आई ओनली वांट टू स्टॉप दैट 5 हाउ कैन आई पुट इट आपकी आवाज
कट के आ रही है, प्लीज कम अगेन। मैं ये बोल रहा हूँ जैसे 45 यूजर्स को हमें अलाउ करना है ना। आपकी आवाज हेलो, अभी भी मुझे खट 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 के आ रही है जी। हाँ जी, प्लीज आस्क मी अगेन। हेलो, हाँ जी, आवाज आ रही है। I want to know that only I want to allow 545 users. How can I put in command line? Same way. Just same way. You have to come to here and you have to type na 545 names here. ठीक है, 545 names here or you can make the any group है ना and make the 545 members it है ना and after allow it. Okay, it is the way only. I only want to allow some specific user. How can I specify them here in this way? ठीक है, देखो, if you come in this way, if you type have the name na, to now na they only allow it one. Sir, name is too long na, 545. How can I justify all the 545 excluding only 5 users? Dekho ji, understand here, if I type the allow user, theek hai, agar main isme देखो जो एंट्री इसमें होगी, एग्जाम्पल आई जस्ट टाइप हियर ए ए बी बी, तो ओनली फॉर एग्जाम्पल इन माय सर्वर हैज 10 यूजर, एग्जाम्पल 10 यूजर, तो नाउ इफ आई एंट्री ऑफ द ए ए एंड द बी बी हियर, तो ओनली ए ए एंड बी बी ना ओनली एबल टू टेक द एसएसएच और रिमेन 8 आर स्टॉप, ठीक है, और ठीक है, और इफ आई कम टू हेयर, इफ आई टाइप हाइप हेयर डिनाई यूजर्स, ठीक है, एंड फॉर एग्जाम्पल इट, ओके, आई विल टाइप है ए ए एंड बी बी, तो इट मीन्स ओनली ए ए एंड बी बी ना इज द स्टॉप एंड 8 आर अलाउड, ठीक है ना, ये इसका ठीक उल्टा है, ओके ना, इट इज द इनवर्स ऑफ इट वन, ओके जी। हाँ जी, आपको अंडरस्टैंड हुआ? आपको अंडरस्टैंड हुआ जी? हाँ जी, हो गया? हेलो, हाँ जी, हेलो, हाँ जी, हाँ, इफ वन मोर थिंग आई वांट टू नो दैट इफ आई अलाउ एट यूजर्स एंड आई डोंट नो, हाँ, आई इंटेन आई ओनली वांट टू अलाउ 8 यूजर्स एंड आई डोंट नो which users I have to deny, then how can I allow only 8 users? देखो, if you type na here, देखो, बस only the 8 name है ना, 8 name here. So, I have to type all the names na, 8 names. अच्छा, all names, okay, हाँ. No. Actually, I want to know that I have to type all the 8 names na. हाँ जी, of yeah, course. Yeah, only 8 names. देखो, इसमें जो एंट्री होगी, देखिए, इसमें जो जो आपकी एंट्री होगी ओनली दे आर अलाउड, ठीक है ना, जो इसमें आपकी एंट्री होगी ओनली दे आर एबल टू टेक द एसएसएच, ओनली दे आर, ठीक है, और जी बोलना नहीं, और ना, और इनके अलावा अपने आप से ना सब है ना, अपने आप से नहीं मतलब है ना, आपके स्टॉप हो जाएंगे अपने आप से, ओके जी, ओके, ठीक है, तो नाउ आई विल कम ओवर माय फिफ्थ प्रैक्टिकल, फिफ्थ प्रैक्टिकल, आई हैव इन्फॉर्म्ड यू हाउ टू अलाउ एंड स्टॉप द एनी यूजर, बट आई एम सेइंग कि टेक द एसएसएच ओनली फ्रॉम द स्पेसिफिक आईपी, अब इट विल इंक्रीज द मोर सिक्योरिटी, ठीक है, मतलब अगर वो आईपी एड्रेस है तभी आपका एसएसएच हो पाएगा, अदरवाइज नॉट, तो देखिए जी,
फॉर एग्जाम्पल इफ आई जस्ट कम टू हियर, ठीक है, एज यू नो इन दिस टाइम आई एम एबल टू टेक द एस एस एच फ्रॉम द फ्रॉम द एनी वेयर, एग्जाम्पल एस एस एच, ठीक है, सी सी एट द रेट 192.168.95.236, देखिए जी 1 2 3, हाँ जी, तो आई एम एबल, ओके जी, वेरी गुड, ठीक है. अब नाउ फॉर एग्जाम्पल I just come to here and just check it the IP address of my another VM. I if config its IP address, I think 172.187. So I will only allow it ki only it will take the SSH of my server and bus only it will. So how I can do? Simple, open the file, same file. Clean the screen. Okay, same file. ठीक है. अब now I will type here allow. ठीक है. I will type here allow. Allow users. अब वो example AA. Only AA से ही होगा. But you have to type the IP address. तो 187 ना? Yeah. 187. It is the way. To type the specific username and specific IP address, ठीक है? Example, I just say कि bb at the rate है ना 192.168.95. okay, example 250 है ना, as you wish, ठीक है? It is the way to more entry, ठीक है? Save and exit, okay? And clean the system restart. ठीक है. अब now just understand here. As you know, its IP is matchable. तो now if I try SSH from the CC, तो I will can't. तो I can't. देखो जी. Because ना I allowed only the AA, only AA for a specific IP address. देखो जी. Yes, I am able to take it. ठीक है, बट आई इफ आई ट्राई फ्रॉम हियर, देखो ए ए एग्जाम्पल, आई विल ट्राई फ्रॉम ए ए, तो आई विल, तो आई कांट, देखो जी 1 2 3, नो, तो इट मींस कि ओनली इट विल टेक द एसएसएच, देखो एज यू सी ना, हाँ जी, तो नाउ इट इज द वे टू असाइन द स्पेसिफिक आईपी एड्रेस फॉर स्पेसिफिक कंप्यूटर, मींस वी कैन इन Hence the security, है ना, ठीक है, तो I just type here, you have to open the file, vshd_config, ठीक है, after that you have to type here, ठीक है, okay, and after that save and exit, हाँ जी, okay जी, any issue please ask me, चलिए, अब now I will enhance the more security, six part, change the port, as I informed you in the starting, you can see here in the starting, its port is always 22, as I informed you, okay ji, everyone know, and hacker is also know port number 22, ठीक है, तो now for enhance the security, I will change the port also, तो how I can change the SSH port, understand here, first of all I will come in my server, open the file, ठीक है जी, और I will erase it, means all are allowed for take the SSH, ठीक है, as you wish, तो नाउ आई विल कम इन द स्टार्टिंग ऑफ माई फाइल, ओके, एज यू सी पोर्ट 22 एंड इट इज माई कमेंटेड लाइन, तो फर्स्टली ना आई हैव टू डू द अनकमेंटेड, ठीक है, ओनली इट इज ओके, ठीक है, अब एज यू विश द पोर्ट अलाउड, एज यू सी कि इट इज ऑलवेज द 22, तो ओके जी आई विल चेंज द पोर्ट, एग्जाम्पल इट विल 224, ओके, एज यू विश यू कैन वो असाइन द एनी पोर्ट्स, ठीक है, आई विल असाइन द 2224, ओके, एज यू विश, ठीक है, अब आफ्टर दैट यू हैव टू कॉपी इट, ठीक है,
बिकॉज ना आफ्टर ना यू हैव टू इन्फॉर्म द कर्नल ऑल्सो ना कि फॉर फॉर चेंज द पोर्ट तो नाउ ना वो इट इज द वे टू इन्फॉर्म इट ठीक है टू अलाउ इन द सिक्योरिटी पार्ट ओके जी देखिए जी WWQ आई विल स्टार्ट द रीस्टार्ट ओहो तो नाउ इट इज सेइंग कि सम इशू इज अकर तो नाउ आई जस्ट चेक इट कि व्हाट द इशू इज अकर स्टेटस है ना ओहो स्टेटस here it is not show तो I just open the my file and port SSH okay port is everything is good I guess you didn't put the you know the pound mark on the port at the beginning of it no it is not you didn't close it I just check na authentication acha I think na here is put the I think na is side put the I think so ki here na it is also available authentication ha huh. just change it and restart it shayad no journal JURNACTL-XE it is saying ki main extended http red hat support Well, my point is, sir, go back to the port, the one that you added it from 20 to 22 to, you know. I just check it, yeah. Save authentication, yeah, everything is good. Port. No, the port. Sir, you don't allow. No, issue nahi aata. Issue nahi aata. We have a no issue from the here. port. Don't you have to put the pound mark in here at the beginning to close it? No. No need. Only just port 2224. Everything is good. Why it is show? 1 second. I just check na. 224. For example, if I put the commented the now effect. Yeah, it is done. मतलब the issue is occur from the port. ठीक है. अच्छा. हाँ. Yes. It will do the starting. Yeah. Simply just change the port and copy it. ठीक है ना. अभी आएगा. Okay. Copy it and after that you have to just paste the command and erase the port number. ठीक है. And just type the new port number 2224. ठीक है. After change it na, you have to allow in your OS 224 number port. ठीक है, done. Okay जी. अब now it is informed the अब वो it is allow in the OS कि now the port new port is changed. ठीक है. अब if I do the restart तो now it will do. हाँ जी, it will do. Okay. तो now after it na, we have to done बना execute it na. कमांड ऑल्सो एग्जीक्यूट द कमांड ठीक है जी ओके तो नाउ अब इफ आई कम टू हियर अब नाउ हाउ आई कैन टेक द SSH हाउ आई कैन टेक द SSH वी टेक द एच लाइक दैट ना बट नाउ इफ आई ट्राई टू हियर अगेन तो देखो यू कैन सी हियर पोर्ट 22 इट इज द रिफ्यूज तो नाउ यू हैव टू मेंशन द न्यू पोर्ट You have to mention the new port. You have to type here P. It means port and the new port is 224. ठीक है. अब देखो जी. अब now it is saying कि no. अब the issue is that as I informed here कि you have a firewall है ना. Firewall. तो now you have to allowed it in your firewall also है ना. Because ना it stop the port. So now I will allow in the firewall also. Command is firewall -cmd --permanent --add. Okay, and it is the port. Add port, hai na? Port. My new port is 2224 under the TCP, hai na? Theek hai ji.
okay, now it is allowed. As I informed you, if you do the any changes, you have to restart the firewall. Firewall hyphen cmd hyphen hyphen reload. Dekho ji, yeah, it is allowed in the firewall. Now everything is good. Ab if I try, dekho ji, ab it is asked me the password 123. Yes, I am able to. Means if you change the port, so now you have to specify the port also. Same is same in the PuTTY. Dekho, same in the CMD or PuTTY. If you come over the PuTTY, so dekho na, as you see ki, it is always come in the SSH and the port is a 222. So now you have to type here 2224. ठीक है एंड द आईपी एड्रेस 192.168.95.236 देखो देखो जी अब इट इज आस्किंग यू एंड यू कैन असाइन हाँ जी अंडरस्टैंड है ना तो नाउ आई जस्ट टाइप हियर ओके यू हैव टू पोर्ट नंबर अनकमेंट पोर्ट 22 ठीक है एंड यू हैव टू टाइप हियर पोर्ट example 2224 as you wish okay after that you have to save and exit and you have to write down the command ye wala and it is the command tcp 2224 okay after that you have to type here systemctl restart sshd okay after that you have to allow in your firewall to firewall hyphen cmd okay hyphen hyphen permanent hyphen hyphen add hyphen port and I will allow the port 2224 TCP okay after that firewall hyphen cmd hyphen hyphen reload okay reload okay after that just come in the client side ठीक है ना as you wish you can come in the any software so now the way is SSH example AA at the rate IP address 192.168.95.236 but you have to type here hyphen p मतलब new port 2224 हाँ जी understood any issue please ask me any issue no ठीक है तो now it is the way to change the port मतलब enhance the more security seventh practical set the unactive time to log out from SSH. It means for example ki here my for example here I have a user theek hai it one and it take the SSH of my server example okay ji everything is good for example ki it has a task only the 5 minutes okay it done but still after 5 minutes na it is still open the SSH so in the case if it is always open the SSH so maybe it has a security issue for our server है ना अगर अब ये आपका SSH अगर हमेशा open होगा तो मतलब कि any button नहीं वो easily see the everything ठीक है तो now if it task is done तो after specific time तो means if for example if it is unactive I am saying if it is unactive I am saying ki my user is unactive example 22nd theek hai to now my SSH will stop automatically theek hai na will stop automatically so how I can set the unactive time okay it is called the unactive time so now you have to open the file etc ke andar bash rc okay and in the end of the file and aapko end mein aana hai and you have to type here bas only tmout matlab time out equal to 20 it mean 22nd okay
एज यू विच 200 सेकेंड में मतलब अप्रोक्स द 2 मिनट है ना. ओके जा ओके जी एज यू विश ठीक है. तो फॉर द प्रैक्टिकल आई विल सेट एज अ ओनली द 20 सेकेंड. ओके द टाइम ओके आई डज ऑल्सो टाइप हियर टाइम ऑलवेज सेट इन सेकेंड्स. ओके ठीक है. तो जस्ट सी हियर आई जस्ट एग्जिट फ्रॉम हियर एग्जिट ठीक है. देखो क्लियर द स्क्रीन. अब आई विल सेट द अनएक्टिव टाइम. तो हाउ आई कैन सेट. फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू ओपन द फाइल विम ईटीसी के अंदर भैश आरसी है ना ठीक है. आफ्टर दैट एंड ऑफ द फाइल शिफ्ट के साथ जी ठीक है. एंड हेयर आई जस्ट प्रेस एंटर एंड जस्ट टाइप हेयर टी एम ओ यू टी इज इक्वल टू 20 सेकेंड ठीक है जी. एज यू विश सेव एंड एग्जिट रिस्टार्ट द सर्विस. ओके जी. अब नाउ फॉर एग्जाम्पल हेयर आई एम टेकिंग द आपका SSH एग्जाम्पल 1 2 3 ठीक है. नाउ आई विल सिट अनएक्टिव फॉर 20 सेकेंड ठीक है. तो जस्ट वेट फॉर 20 सेकेंड इट विल एग्जिट ऑटोमेटिकली ठीक है. वो टाइम आपका होते ही ये आपका अपने आप से एग्जिट हो जाएगा. ये देखिए अपने आप से हुआ नहीं है ऑटो लॉग आउट. हाँ जी अंडरस्टैंड. एनी इशू प्लीज आस्क मी ठीक है. अब नाउ माय अनदर कमांड इज 8th practical. फॉर एग्जाम्पल हाउ आई कैन एग्जीक्यूट अ कमांड बट विदाउट लॉग इन इन SSH ठीक है. ओके ओनली एग्जीक्यूट अ स्पेसिफिक कमांड बट आई विल नॉट ना एंटर इन साइड द सर्वर. तो हाउ आई कैन डू how I can do. For example I am saying SSH example SSH okay AA at the rate example IP address 192.168.94.2026 ठीक है. The command is example mkdir/ के अंदर xyz ठीक है. तो मतलब ये एक command इसमें execute हो जाए. example just see here first of all for the practical I just open the file and here I am make as a commented na okay iska to kaam hamara ho gaya theek hai ji wq forcefully theek hai chalo dekho ji. For example I am also allow the रूट है ना. एज माई विश आई एम अलाउ द रूट ठीक है. एज यू विश अकॉर्डिंग ऑफ योर कंपनी ना 47 आई जस्ट टाइप हियर यस है ना यस ठीक है. चलो जी रिस्टार्ट द सर्विस ठीक है. एग्जाम्पल आई एम कमिंग टू हियर एंड जस्ट डू डू द SSH ठीक है. SSH रूट एट द रेट 192.168.95.236 ठीक है. एंड माई कमांड इज mkdir अंडर द xyz ठीक है. तो नाउ प्रेस एंटर इट इज आस्क मी द पासवर्ड आई जस्ट टाइप हियर द. तो नाउ यू कैन सी आई एम नॉट एंटर इन द सर्वर बट माई इट इज आउटपुट. नाउ यू कैन सी ls देखो xyz हाँ जी. यू कैन सी हियर फॉर एग्जाम्पल आई एम सेइंग कि जस्ट आई एम सेइंग कि टार एज यू विश एग्जाम्पल CZVF है ना. VF redhat.tar.zz है ना. ये हमारी इस पर स्टडी हुई थी. आई हैव इन्फॉर्म्ड यू हाउ टू टेक द है ना एनीथिंग. देखो इट इज आस्क मी द पासवर्ड. तो नाउ यू कैन सी रेड हैट सब कुछ गलत क्यों आ रहा है.
टार हाइफन सी जेड वी एफ, ठीक है, रेड हैट टार डॉट ई टी सी के अंदर पासवर्ड आर ई डी एच ए टी इनवैलिड. अच्छा एम के डी, ओ हो एम एम के डी आर ऑल्सो कमिंग ना, तो आई डस इट इज दैट. देखो रेड हैट, देखो जी, तो नाउ यू कैन सी द एवरीथिंग इज डन बट आउटपुट विल शो टू हेयर. देखना जी आउटपुट विल शो हेयर. देखो जी एलिस यू कैन सी. हाँ जी अंडरस्टैंड ना, एनी इशू प्लीज आस्क मी. नो, ठीक है. अब नाउ माय नाइन्थ प्रैक्टिकल फॉर द एसएसएच. नाइन्थ प्रैक्टिकल सेट की बेस्ड ऑथेंटिकेशन. अब ये क्या चीज है ऑथेंटिकेशन फॉर एनहेंस द मोर सिक्योरिटी ऑथेंटिकेशन, ठीक है, इन एसएसएच. हाउ आई कैन डू, एज आई इन्फॉर्म्ड यू टू, इफ यू टेक द एसएसएच तो नाउ यू हैव टू असाइन द पासवर्ड, एवरीवन नो, ठीक है. अगर हमारा काम एसएसएच के ऊपर होता है तो नाउ वी हैव टू गिव द पासवर्ड ऑलवेज. तो नाउ हेयर आई विल मेक अ की ऑथेंटिकेशन. की ऑथेंटिकेशन मतलब आई विल मेक अ की, आई विल मेक अ की. ओके अंडरस्टैंड हेयर ना, अंडरस्टैंड हेयर. ओके example it is my server and it is my some two client, ठीक है example. अब now here I will make a key and I will share the key also here. मतलब जो key होगा ना, understand here, if you make the key तो now it will make the two key. द फर्स्ट इज प्राइवेट की एंड सेकेंड इज पब्लिक की. पब्लिक की, ठीक है, प्राइवेट की एंड पब्लिक की. अब द एवरीथिंग इज सेम, जो इसके अंदर सेव होगा वही इसके अंदर भी सेव होगा. एवरीथिंग इज सेव, ओनली द प्राइवेट इशू, द प्राइवेट की, अंडरस्टैंड हियर, द प्राइवेट की, द प्राइवेट की. हाँ The private key always save in the client side, ठीक है. और जो public save होता है ना, public की जो होती है, it is always copy. You have to copy in your server, ठीक है, server. तो now firstly I will make a key. How can I make the key? तो first of all ना, you have to come in your client, ठीक है, client. As you see, I just come to here in my client. It is my client, C-L-E-A-R, ठीक है? तो how I can make the key? तो now, as I informed you कि the key is always save the here, है ना? तो in this time as any key, yes, any that the first key. अब now how I can make the key? तो now the way is SSH hyphen keygen. हाइफन की जेन, ठीक है, की जेन एंटर. अब देखो इट इज से ना कि यहां पर ये भी आपका होगा एंड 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 इट इज ऑल्सो लाइक द प्राइवेट की. इट विल सेव हेयर एज आई इन्फॉर्म्ड यू एंड द नेम इज द आई डी अंडरस्कोर आर एस ए. यस आई एम सेइंग, ठीक है, प्रेस एंटर एंटर. अब नाउ इफ आई कम टू अंडर द डॉट एस एस एच एल एस तो नाउ यू कैन सी it is my old key, है ना, as you know, but it is called the private key, ठीक है, and it is the public key. तो now if I open the private key, example, देखो जी, ये वाली key, and if I open the another field, the keys are same, ये वाली key आपकी same to same ही होगी, ठीक है ना, everything is same, but I have to कॉपी द ये वाली ना की ना इन योर सर्वर, इन
इन योर सर्वर. तो आई हैव अ मैनी ऑप्शन एज आई इन्फॉर्म्ड यू कि आई कैन ढूंढनी बुझनी एस हिपी और आर सिंक. बट हेयर इज अ स्पेशल कमांड टू डू द कॉपी. आप चाहो तो एस सी पी से भी आपका ये कॉपी हो जाएगा और ये आपका आर सिंक से भी हो जाएगा एज आई इन्फॉर्म्ड यू. ठीक है ना, जो हमारी मतलब स्टडी हुई थी कल. बट आई हैव अ स्पेशल कमांड ना टू कॉपी इट. तो नाउ द वे इज SSH hyphen copy hyphen ID, ओके, एंड root and the another IP address 192.168.95.236. मतलब ये अब इसके अंदर copy हो जाएगा. तो first you can see here ls space hyphen a ना, because it is the hidden. तो क्या इसमें SSH अभी आपका है? No, it will make the SSH folder and also paste here. तो now the way is hyphen e hyphen i means also मतलब the same permission hyphen i. ठीक है, it is the way. तो now I just do, it is ask me the password of my server. I just assign here the password. Now you can see here, देखो जी, अब if I do ls space hyphen a, तो now you can see, देखो ये ssh अपने आप से आया ना. And if I come to under the ssh, तो now it will show as a authorized key. ठीक है ना, मतलब ये ना इसका मतलब मुझे नहीं, इट विल चेंज द नेम आल्सो ना, इट इज चेंज द नेम आल्सो. ठीक है, बट आउटपुट इज सेम, कैट ऑथराइज की. देखो एवरीथिंग इज सेम. ठीक है, अब नाउ अंडरस्टैंड द इशू. अब नाउ एज आई इन्फॉर्म्ड यू टू टेक द SSH, देखो अब नाउ द की ऑल्सो सेव हेयर एंड ऑल्सो सेव हेयर. ठीक है, तो नाउ जस्ट SSH root है ना, root एट द रेट 192.168.95.236. अब यू कैन सी इट इज एक्सेस विदाउट आस्किंग द पासवर्ड. हाँ जी, अब देखो ना ये ऐसा क्यों हुआ, बिकॉज ओनली ऑफ द की. द प्राइवेट की इज सेव हेयर एंड पब्लिक की इज सेव हेयर. तो नाउ इट विल टेक द SSH विदाउट एनी पासवर्ड. हाँ जी, अंडरस्टैंड हुआ? हाँ जी, बट इफ आई ट्राई ना फ्रॉम हेयर, इफ आई ट्राई, जस्ट वेट, if I try from here, from the root, ठीक है, तो now it will ask the password, because the key is share but only from here to here. देखो it is ask about the password. ठीक है, तो ये जो key है ना वो इनमें और इनमें ही आपकी share हुई है, इसलिए I just type here the steps. First you know you have to come to inside the client. And the command is SSH hyphen keygen. ठीक है, keygen. After that, you have to come under the folder SSH and you have to copy SSH hyphen copy. ठीक है, hyphen ID and hyphen I. Okay, hyphen I and root and at the rate और उसका IP address 192.168. और यहाँ पे था हमारा 95.236. ओके जी, हाँ जी, ठीक है. एंड आफ्टर दैट इफ आई टेक द SSH रूट 192.168.95.236, तो नाउ इट विल स्टार्ट विदाउट पासवर्ड. हाँ जी, any issue please ask me. तो now if I come over the cloud ना, अगर आप इस पर आओगे ना तो इस पे ना हमेशा ऐसे ही काम आपका होगा. ठीक है ना, always come. हाँ जी, any issue please ask me. No, ठीक है. अब now I have informed you about the key based authentication, but
but still it is asking about the password. So if I assign the password, example REDHAT, so I can easily access here. ठीक है. अब now for security, I am saying कि password option will off. It will take only the key option. सिर्फ अब key का ही option आएगा. जो password का option अभी आ रहा है as you see वो अब ना आए. तो 9th practical, 10th है ना, 10th practical. ठीक है. Stop password based authentication. How I can stop here? Based authentication. ठीक है. How I can stop it? So now understand here. You have to open your file etc के अंदर, ssh के अंदर, sshd underscore config. ठीक है. After that you have to come in your 74 line. Okay, I just do the practical. I just come in my server, clean the screen and open the file vim etc के अंदर, ssh के अंदर, sshd underscore config, set the number senu and I will come over the 74 line number 74. So now you can see it is saying yes, you have to only change it. No, matlab the option will off. ठीक है. The option will off. Simple copy, save and exit. ठीक है. तो अब देखो, अब just see here. You have to restart the service, है ना? Also restart the service. अब देखो you if I try, देखो जी. तो now you can see it is stop. तो but here if I try, देखो. Yeah, I am able. ठीक है, I am able. क्योंकि ना इसमें काम आपका की से हो रहा है और इसमें आपका पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा था. हाँ जी, एनी इशू? प्लीज आस्क मी. एनी इशू? नो. ठीक है. अब इट इज द वे टू स्टॉप द पासवर्ड. ठीक है. अब नाउ, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, 11th. ओके, 11th. For example, my server SSH. I just check कि मेरे जो server है उसका SSH taken by 3 user. Example AA, BB and CC. ठीक है जी. काम हमारा अच्छे से हो रहा है. But I am saying कि CC is my unwanted user. Unwanted user. So now how I can break the connection? How I can break the SSH connection? It is my practical. How to break the SSH connection? So now I just type the name of the practical. The practical name is 11, break the SSH connection from server side, है ना, from server side. ठीक है. How I can? तो firstly I just come in my server and change the time, which I do ना etc के अंदर dash rc. ठीक है, मैं इस time को change कर देता हूँ. I just erase it. Okay जी, everything is good. For example, from here I am taking the SSH clear from AA. Example, हाँ मैं अभी इससे start हूँ, AA से. ठीक है. Okay, example AA. One to, oh, अच्छा. I have stop ना, तो I just again come and just type here the yes. Yes, ठीक है. Restart. ठीक है. Okay. AA 123. ठीक है. मैं इसमें अभी AA से आपका स्टार्ट हो गया हूं. एज यू सी, हु एम आई? AA. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल इफ आई कम इन माई CMD एंड आई जस्ट स्टार्ट SSH फ्रॉम द BB. एग्जाम्पल BB एंड माई IP एड्रेस इज 192.168.9
95 है ना, 95.236, देखो जी 1 2 3, तो इसमें मैं स्टार्ट हो गया बीबी से, ठीक है। फ्रॉम 40 आई विल स्टार्ट फ्रॉम द सीसी, एग्जांपल फ्रॉम द सीसी, ठीक है, फ्रॉम 40। 192.168.95.236, ठीक है, और एग्जांपल आई विल स्टार्ट फ्रॉम द सीसी 1 2 3। तो एज यू नो इट इज द शो, ठीक है, ए ए बी बी एंड सी सी आई टेकन फ्रॉम द एस एस एस। अच्छा प्लीज इन्फॉर्म मी हाउ आई कैन चेक इट। हाँ जी, एनी आइडिया? आई हैव इन्फॉर्म्ड यू हाउ आई कैन चेक कि हु स्टार्ट इन माई सर्वर। हाँ जी प्लीज आंसर मी, हमारे इसमें कौन कौन स्टार्ट अभी हुआ है, हाउ आई कैन सी आई हैव स्टार्टेड, आई हैव इन्फॉर्म्ड इन द थर्ड और फोर्थ क्लास, आई हैव इन्फॉर्म्ड अ सिंगल कमांड एंड इट इज कॉल्ड डब्ल्यू। हाँ जी, इस पर हमारी स्टडी हुई थी ना, देखो प्रेस एंटर, इट विल शो द ऑल यूजर हु स्टार्टेड इन योर सर्वर, एज यू सी, देखो जी इट इज स्टार्ट फ्रॉम द लिस्ट यूजर्स से भी तो देख। हाँ जी लिस्ट यूजर्स ही गलत है, कमांड लिस्ट यूजर, ये वाली कब कमांड बता रहे हो आप मुझे? यस हाँ, यस लिस्ट यूजर्स एस। अच्छा इसमें ऐसा तो कुछ आपका है ही नहीं, ये इससे होगा, ठीक है। देखो इट इज शोइंग कि ये आपका CLI से ही आपका ओपन है, ठीक है, ओके जी फाइन। अब देखो AA स्टार्ट फ्रॉम द IP एड्रेस, कि ये जो कंप्यूटर है उसका ये IP एड्रेस है, हु स्टार्ट फ्रॉम द AA, ठीक है। BB स्टार्ट फ्रॉम द 81 एंड CC स्टार्ट फ्रॉम द 81। आई कैन सी हु स्टार्ट फ्रॉम द विच IP एड्रेस, यस आई कैन सी, ठीक है। अब आई कैन सी फॉर एग्जाम्पल हेयर आई एम ओपन द फाइल ETC के अंदर पास WP, ठीक है, हेयर आई एम ओपनिंग द फाइल Vim ETC के अंदर एग्जाम्पल शेडो, ठीक है शेडो, देखो जी एग्जाम्पल हेयर आई एम ओपनिंग द फाइल ETC के अंदर G Shadow, देखो जी, ठीक है। तो नाउ हाउ आई कैन सी द टास्क ऑल्सो, हाँ जी इन्फॉर्म मी, सिंपल टाइप हियर हु, ये सब मैंने आपको पढ़ाया था हु, तो नाउ इट इज टास्क बस ओनली द आपका हु, बट हाउ आई कैन सी द टास्क ऑल्सो, हाँ जी आंसर मी, पढ़ाई तो मेरी हुई थी ना इसके ऊपर, uname-, अच्छा uname स्पेस हाइफन, हाँ हाँ हाँ, कमांड इज हु एग्जैक्टली हु, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल इफ आई जस्ट शो यू आई एम स्टार्ट फ्रॉम द हेयर AA एग्जाम्पल 1 2 3, ठीक है, एंड ओपन द फाइल Vim ETC के अंदर ग्रुप एग्जाम्पल ग्रुप्स, ठीक है। तो नाउ इफ आई जस्ट चेक इट, देखो जी हु, तो नाउ व्हाई इट इज नॉट शो AAW, हाँ ओके सेम कमांड WW, ठीक है ना। तो नाउ यू कैन सी आई कैन सी द टास्क ऑल्सो, कौन स्टार्ट हुआ है और उसका क्या क्या काम हो रहा है। अब नाउ फॉर एग्जाम्पल आई विल स्टॉप इट, हमें इस AA को हटाना है, हाउ आई कैन स्टॉप द SSH, ये जो देखो ना यू कैन सी कि ये अभी आपका स्टार्ट है, तो अब हाउ आई कैन स्टॉप इट, हाउ आई कैन स्टॉप, तो नाउ अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंट थिंग, हाउ आई कैन ब्रेक द SSH, है ना, ओनली फॉर द AA, तो नाउ अंडरस्टैंड द कमांड, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू चेक, वी हैव अ कमांड ना फॉर चेक द
process ID. Clear? Process ID. How I can check? PS. AUX. ठीक है? I will check a bus only for the SSHD. SSHD. Show me the all process now only for the SSHD. So now I can see. देखो AA. हाँ जी. देखो ना AA. तो now it is called ना PID. मतलब process ID. ठीक है? It is called the PID. Kernel understand only the PID. तो I will stop the process ID. तो I will copy the ID. देखो जी. ठीक है? Copy the ID. अब now I will stop it. तो how I can stop? The command is kill. Kill hyphen 9. ठीक है? And the PID. My PID is paste. I just paste here. तो now you can see here. देखो जी. Enter. अब देखो it is kill. It is kill. तो if I just type here again. तो now you can see कि AA is stop here. And if I just check here. तो now you can see. एक सेकेंड. देखो जी. देखो देखो आई कांट डू एनीथिंग बट इफ आई जस्ट प्रेस द एंटर तो ना देखो यू कैन सी आई एम एग्जिट फ्रॉम हियर अगेन अंडरस्टैंड देखो जी एस एस एच एग्जाम्पल ए ए 1 2 3 ठीक है जी ओके जी डन देखो जी हाँ अब हाउ आई कैन स्टॉप अगेन सी द पी आई डी देखो तो नाउ द ए ए पी आई डी इज 1 2 7 8 6 ओके जी ठीक है आई विल किल इट किल इज द वे टू स्टॉप द स्पेसिफिक पी आई डी देखो जी इट इज स्टॉप तो नाउ यू कैन सी द इफेक्ट देखो जी हुआ ना बंद हाँ जी इट इज द वे टू स्टॉप द एस एस एच फ्रॉम द ठीक है तो नाउ आई जस्ट वो इन्फॉर्म यू यू फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव द www and after that the command is PSAUX and grep ठीक है grep and SSHD ठीक है after that you have to type the kill hyphen 9 ठीक है and ये आपकी PID होगी example 1 2 3 4 it is the PID ठीक है understand ना चलो जी अब now 11th command it is the 12th It is the 12th. Up now, it is the end of the SSH 12th. Achha. I have informed you how to make the SSH key, but in the Linux. Yes. Up now, how I can make the SSH in my window? In window. ठीक है? तो यहाँ पे जो नहीं था, जो आपका SSH. In fact, I will type here authentication key. है ना? ऑथेंटिकेशन की जो मैंने अभी आपको यहां लाने था ये वाला काम है ना ये वाला काम एग्जैक्टली ये वाला प्रैक्टिकल तो आई हैव इन्फॉर्म्ड यू हाउ टू मेक द की बट ओनली फॉर द लिनक्स तो नाउ अब हाउ आई कैन मेक द की ओनली फॉर द विंडो टू अंडरस्टैंड हियर वी हैव अ थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर And it is called PuttyGen. First of all, for it, you have to again come here. And you can see here. देखो ये रहा. PuttyGen. Sorry. ये वाला नहीं है. ये वाला है. PuttyGen. PuttyGen is here. PuttyGen. ये रहा. Okay, you can see here. ठीक है? तो now, you have to open it. ठीक है? And you have to come in the In this option and देखो now it will make a key as you see ठीक है it is the key तो now firstly you have to copy it control A अच्छा from starting to end I just again see ना yeah ठीक है you have to copy it ठीक है and you have to save the private key as I informed you कि it is okay वो it is always for the client and assign the any name it is the extension is always ppk ठीक है
तो नाउ सेम थिंग ना, अभी आपकी उसमें जो आपका क्लाउड होता है ना उसमें भी होगा टेस्ट। तो नाउ इट इज द फाइल, देखो वो इट विल सेव द फाइल, ठीक है देखो जी सेव एंड यू कैन सी हियर टेस्ट, ठीक है इट इज द फाइल। देखो अब नाउ यू हैव टू कम इन योर सर्वर, आई जस्ट कम क्लीन द स्क्रीन एंड आई जस्ट ओपन द फाइल, आई जस्ट कम टू इन साइड द एस एस एच एंड ओपन द फाइल कैट ऑथराइज डॉट की सॉरी विम, है ना विम, वी हैव टू एड इट ना ऑथराइज डॉट की। अब नाउ यू कैन सी हियर इट इज द फर्स्ट की ऑफ माई सर्वर इट वन, है ना। तो नाउ जस्ट कम टू एंड शिफ्ट के साथ जी, अच्छा प्रेस आए यहां पर हमें एक सेकेंड शिफ्ट के साथ जी नो प्रेस आए, यू हैव टू कम इन द एंड ऑफ द फाइल, ये हमारी की है ना इसलिए तो इट इज द की ओनली फॉर माई फर्स्ट सर्वर। नाउ आई विल कॉपी ओनली माई विंडो की, देखो जी विंडो की सिंपली जस्ट पेस्ट हियर, ठीक है इट इज माई फर्स्ट की एंड इट इज माई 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 अनदर की ओनली फॉर द विंडो, ठीक है चलो जी सेव एंड एग्जिट, सेव एंड एग्जिट, ठीक है जी। अब जस्ट अंडरस्टैंड हेयर हाउ आई कैन टेक द एस एस एच विदाउट पासवर्ड ना, तो नाउ जस्ट ओपन द पुटी, ठीक है टाइप द पासवर्ड वो आईपी एड्रेस 95.236। अब नाउ यू यू हैव टू कम इन द एस एस एच, ठीक है और यू जस्ट एक्सपेंड हियर एंड यू हैव टू कम इन द ऑथ ऑथ। अब इट विल आस्क अबाउट द की, देखो जी की ये थी ना माई टेस्ट की सिंपल ओपन, तो नाउ यू कैन सी आई जस्ट टाइप हियर द रूट, ठीक है देखो इट इज स्टार्ट विदाउट एनी पासवर्ड, ठीक है तो इट इज द तो नाउ इट इज द वे टू मेक द की इन माई विंडो, हाँ जी अंडरस्टैंड ना, एनी इश्यू प्लीज आस्क मी। पुटी जैन सॉफ्टवेयर है ना, पुटी जैन सॉफ्टवेयर, ठीक है यू यू हैव टू कम ओवर द पुटी जैन सॉफ्टवेयर एंड यूज इट, ठीक है ओके जी हाँ जी। अब देखो अंडरस्टैंड एस एस एच इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट, ठीक है एंड इफ यू कम एज आई इन्फॉर्म यू कि द फर्स्ट स्टेप ऑफ योर करियर इज ऑलवेज द राइनेक्स एंड एंड आफ्टर एट इट इज द डब्ल्यू एस क्लाउड, है ना। तो आप जब इस पे आओगे ना तो ये एस एस एच आना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है फॉर द क्लाउड, हाँ जी। तो एनी इशू प्लीज आस्क मी, एनी इशू नो, ठीक है ऑल राइट। टुमारो आई विल इन्फॉर्म यू हाउ टू मेक द मोर सिक्योर द एस एस एच, मतलब ओटीपी विल कम इन योर फोन, ठीक है ना। इफ एनी बबन ठेक द एस एस एच तो बुझना ओटीपी विल कम इन योर फोन, इट इज कॉल्ड मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन, मतलब MFA इन द एस एच एस। कल हमारी पढ़ाई इस पर होगी एंड ऑल्सो आई विल इन्फॉर्म यू द अनदर प्रैक्टिकल एंड इट इज कॉल्ड टीमिंग, नेटवर्क टीमिंग, ठीक है इट इज द फुल फुल फॉर्म ओके। तो ओके जी हाँ जी, एनी इशू प्लीज आस्क मी, आई होप कि अच्छे से हर एक को अंडरस्टैंड हुआ होगा ओके जी ठीक ठीक है जी, बाय एवरीवन, के भाई हाँ सर जी ओके जी बाय बाय।